वेलकम टू न्यू वीडियो। आज मेरे पास एक मैक्रोटेक का इन्वर्टर आया है जो कस्टमर बोल रहा है कि जब भी मैं चार्ज में लगाता हूँ तो इन्वर्टर पूरा हमिंग का आवाज़ आ रहा है, माने हाँ हाँ कर रहा है और फ्यूज मार दे रहा है बार बार। तो हमको उम्मीद से तो यह हमिंग का प्रॉब्लम है, चार्जिंग का प्रॉब्लम है, क्योंकि देखिए सीरीज बोर्ड में लगाने पर मेरा बॉल जल जा रहा है, इसका मतलब शॉर्ट बता रहा है। ये इन्वर्टर मेरा शॉर्ट बता रहा है। तो ये तो चार्ज लेगा तो हमिंग होबे करेगा, क्योंकि ये शॉर्ट है। तो देखते हैं क्या शॉर्ट है। ऐसे प्रॉब्लम में मेरा STR ही शॉर्ट रहता है। तो हम STR तो निकाल के चेक किए हैं, यही शॉर्ट है। तो हम दूसरा STR चेंज करके देखते हैं मेरा प्रॉब्लम ठीक होता है या नहीं। फाइनली उस इन्वर्टर में वो तो अभी कस्टमर लेके चल गया है इन्वर्टर, इसलिए हम वीडियो ना बना पाए क्योंकि वहाँ पे कस्टमर था। तो फाइनली उसमें ये STR 140 लगाएं, उसमें तो 39 लगल था, लेकिन 140 लगाएं STR तो मेरा इन्वर्टर ठीक से वर्क करने लगा। तो हाई एम्पेयर लेने का 2-3 ठो कारण होता है। फर्स्ट कारण, अगर यहाँ पे वैसा ही मेरे पास किट है, यहाँ पे अगर रेजिस्टेंस जल जाए तो यह प्रॉब्लम हो सकता है, या यहाँ पे वाला रेजिस्टेंस PF ख़राब हो जाने पर हाई एम्पेयर लेने लगता है। और ये STR उसमें ख़राब था, यही STR को चेंज किया है। देखिए फाइनली इसमें दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन इसी को STR को चेंज किए हैं तो वो प्रॉब्लम ठीक हो गया। हमिंग आ रहा था और प्लस 40